आ जाओ, ये लो चेक करो, चेक करो, चेक करो। हाँ ये देखो, ये देखो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो भाई साहब जो है, कल जो है मेरे जो है एक गिनी फॉल और एक दो चूज़ा जो था वो बीमार थे, तो उनको जो है मैंने सेपरेट कर दिया था, मगर कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। तो अभी कोई बीमारी चल रहा है मेरे ख्याल से मार्केट में। तो अभी देखिए, मैंने उनको इसमें बॉक्स में डाल के ना अलग कर दिया था। तीनों बीमार थे। इन तीनों में से जो है अभी जो है एक एक्सपायर हो गया है और बाकी दो अभी फ़िलहाल ठीक है। तो भाई बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ मुझे। ये दोनों तो ठीक है, सही है। इन दोनों को कल जो है थोड़ा सा पैनाडोल का जो है ना सिरप थोड़ा थोड़ा पिलाकर इन दोनों को बंद कर दिया था। अब ये जो है ना गिनी फॉल का बच्चा, ये बर्दाश्त नहीं हुआ इसको। देखिए इतना बड़ा बड़ा बच्चा लाया था, तब भी जो है ना बच नहीं सका ये। तो भाई कितने बड़े बच्चे लाऊं समझ में नहीं आता यार। इसी तो कोई इससे भी बहुत बड़े बड़े बच्चे थे इसके हिसाब से, जो है ना इसके छोटे छोटे इतने बड़े बड़े चूज़े होते हैं। इतने बड़े बड़े बच्चे लाया था। एक हफ़्ता हुआ टोटल, एक हफ़्ते में जो है ना ये दोनों काम कर गए। भाई क्या करूँ कि क्या कौन सा बच्चा लाऊँ, कैसा बच्चा लाऊँ, समझ में नहीं आ रहा। साला ये चूज़े जो है ना लाने बेकार है मार्केट से। इन्हीं का भी जो है एक बच्चा जो है किस वजह से बीमार हुआ पता नहीं। एक बच्चा जो है कल बीमार हो गया था। अब मुझे तो यही लग रहा है कोई बीमारी आया जिसकी वजह से जो है ना ये सब चीज़ें एक्सपायर हो रही हैं। तो यार थोड़ा सा हेल्प करे, कोई बंदा बताए कि भाई कौन सा सिरप, कौन सा कैसे बचाए इनको, मतलब क्या पाउडर वाउडर पिलाना है, क्या नहीं पिलाना। अभी देखिए वो डक दिख रहा है आपको, डक निकल कर ना वो ले रहा है कि भाई इसको भी आओ तुम आओ। ये देखो, इसको ज़रा देख लो एक बार। नहीं भाई ये सही है, आओ तुम आओ। देखिए मुंह देखिए कितना गंदा किया भाई। इसको मुझे लग रहा है ज़ुकाम हो रहा है। तुम इधर आओ। ये सही है। चूज़े जो है सिर्फ 3 रहेगा चूज़े, वो दो नीली के और एक जो है जैपनीज़ का। तो अभी तो चूज़े ठीक है, तो चूज़ों को जो है कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी हम डक्स को खोल देते यार। हमारी डक्स जो है ना दिमाग ख़राब करके रखी है साला, अंडे नहीं दे रही यार। दे दो अंडे, आ जाओ आ जाओ। अंडे चेक कर लेते हैं, अगर हुआ तो फिर किस्मत है भाई। बदबू तो बहुत है भाई, बदबू निकालने के लिए थोड़ा सा जगह बनाना पड़ेगा। हटो। तो भाई ये देखो, ये चूज़ों को जो है पिटाई शुरू हो गया। बड़े डक्स जो है ये चूज़ों का पिटाई शुरू कर दिए। अभी ये इनको कैसे समझाए। अभी इन सबको मैंने बंद करके इसलिए रखा है कि भाई इन चूज़ों को जो है मारे नहीं, इन बत्तखों को मारे नहीं। और देखिए अभी इन्होंने पिटाई शुरू कर दिया। अभी इन चूज़ों को जो है थोड़ी देर में बंद कर दूँगा मैं। बंद करने के बाद ही जो है इनको जो है फिर बड़ों को खोल देंगे। अब ये चूज़ों को पहले मैं बंद कर देता हूँ और छोटे वाले डक्स को जो है खुले रहने देता हूँ। तो भाई इन डक्स को तो मैंने खाना दे दिया, ठीक है। और ये चने ख़राब हो गए थे, ये काले चने ख़राब हो गए थे, कुछ मिक्स करके दिया, देखूँ ख़त्म होते कि नहीं होते। इनको भी दिया है, मैं छोटे वाले चूज़ों को भी दिया है। इनका भी ज़रा देख लेता हूँ, इनका थोड़ा सा ख़त्म हुआ है, इनका भी थोड़ा सा ख़त्म हुआ है। ये लोग खा रहे नहीं है, इनके नखरे हो रहे हैं भाई। स्पेशल खाना खाना है और इनको भी खाना मैं दे दे रहा हूँ जल्दी से निकाल कर, ताकि ये लोग भूखे ना रहे। और रैबिट्स को खोल देता हूँ। रैबिट्स जो है रात को अंदर चला जाता है, बिल के अंदर चला जाता है। ये अच्छी बात है, बिल के अंदर रहता है। अब तो यकीनन होंगे। हाँ ये देखिए, एक ये रहा, आ जाओ जाओ। ये आगे दूसरा, जाओ। अब देखिए बच्चा नहीं आने मांग रहा है, बच्चा ही देखिए। आ जाओ, बाहर खाना है भाई, खाना है। आ जाओ भाई, बाहर खाना है। तो ये बल्कि इसमें भी रखा हुआ, इसी में डाल देता हूँ बच्चे को। आ जा भाई, आ जा, तू आ जा। ये लो, जल्दी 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 आ जाओ। ये लो चेक करो, चेक करो, चेक करो। हाँ ये देखो, ये देखो, चेक करो। नहीं खाना? हाँ खाना है भाई, खाना है। आ जाओ, फिर आ जाओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ। ये देखिए भाई, अब्बा जो है ना पहले जाकर बैठ गया इसके अंदर, ये अंदर जाके खाएगा। आ जाओ। ये देखिए भाई साहब, पकड़ लिया इसको। तो मैं पोटी वोटी तो नहीं रुका हुआ ना? हाँ नहीं रुका हुआ।
तो भाई साहब को पकड़ लिया है। अब भाई साहब को इसके अंदर दे देते हम खाना। अम्मा भी अगर जाना चाह रही तो चले जाओ यार, तुम लोग भी खा लो मिलकर। तो एक गड्डी और सूखने से अच्छा है, देखिए गड्डी सूख रहा है तो सूखने से अच्छा है कि एक गड्डी और दे दे। तो अब ये लोग जो है मज़े से खा लेंगे। गेट बंद कर देता हूँ ताकि कोई दूसरा डिस्टर्ब ना करे। अम्मी बाद में खोल देंगी। तो यार डक से तो कोई उम्मीद ही नहीं है अंडे देने का। और हमारा रेबिट्स एक निकल गया बाहर, शायद कहाँ गया। एक अंदर है, एक इसकी वजह से निकल गया। और जब ये निकलता है ना तो मुझे नीली से डर लगता है कि नीली जो है ना इस पर हमला ना कर दे। देखिए अब ये जाएगा अपने बिल के पास, ये जाएगी अपने बिल के पास, तो नीली जो है अपने बच्चों के पास जाएगी, फिर हमला करती है नीली। तो देखिए अभी नीली माशाल्लाह से चना खा रही है। चना कोई नहीं खा रहा था, चना मैंने दिया था। चना सिर्फ ये बड़ा वाला मुर्गा खा रहा है और ये नीली खा रही है। अभी चना ला के और डाल दूँगा ताकि ये लोग पेट भर के खा लें। बॉक्स जो है वो चेक कर ले रहा हूँ कि बॉक्स का क्या सूरत हाल है। तो भाई साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कोई घोंसला सेट नहीं किया भाई ने अभी तक परिंदों ने। कोई बात नहीं, हो जाएंगे। तो भाई साहब अभी जो है सब बंद है और ये बार बार जो है बिल में जा रही है। और जब बिल में जाती है तो मुझे खतरा इसी चीज़ का लगता है। देखिए एक और निकल गया, तो इसको मैं बंद कर देता हूँ, ये ना निकले, क्योंकि ये कमज़ोर है, ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा नीली का मार। बर्दाश्त तो ये लोग भी नहीं कर पाएंगे जब नीली मार नहीं पाएगी। तो फ़िलहाल तो जो है ये भाग सकते हैं, मगर वो अगर पकड़ में आ गया ना तो वो भाग नहीं पाएगा अपना। उसका वज़न भी कम है, नीली आराम से उठा के पटक सकती है। तो भाई साहब इसको जो है इसी में रहने देते हैं। और देखिए एक और जगह है इसके पास जाने का, ये रहा छोटा सा, इसको भी बंद कर देता हूँ ताकि ये जा नहीं सके। तो भाई साहब अभी जो है इनको खाना पीना दे दिया सबको, माशाल्लाह से सब सेट है। बस थोड़ा सा अफसोस ये हुआ कि गिनी फूल का बच्चा हमारा गुजर गया इसी हादसे में और इसी बीमारी में। और ये बीमारी मेरे ख्याल से बहुत ख़तरनाक आया हुआ। तो पानी थोड़ा और डाल देता हूँ पहले, पूरा दिन जो है प्यासा रहेगा। मौसम तो वैसे इतना बुरा नहीं है, मगर मेरे ख्याल से जो मौसम जो चेंज हो रहा है ना, ये थोड़ा ख़तरनाक है। भाई साहब ये जो है हमारी नीली जो है शायद कुड़ुक हो गई है, 2-3 दिन से अंडे नहीं दे रही। और किसी का भी अंडा होता है ये बैठ जाती है। तो आज जो है इसको देखता हूँ कितने अंडे हैं, और ये भी देख लेता हूँ कि भाई नीली कितने अंडे पे अभी आज बैठेगी। आज या तो कल बैठा देंगे नीली को अंडे पे। तो चलो चल कर देखते हैं। भाई साहब अंडे गिनते 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अंडे है। ये रहा 10 अंडे मौजूद है। तो भाई अंडे चेक कर लिया, अभी टोटल जो है 10 अंडे। तो बाकी अंडे जो घर वाले खा गए। तो चलो भाई 10 ही अंडे, 10 से 11 अंडे में बैठा देंगे। तो आज कोई अंडा अगर निकला तो फिर जो है आज वो अंडे ऐड हो जाएगा इसमें। क्योंकि नीली तो अंडे नहीं दे रही, क्योंकि भाई 2 दिन से जो है अंडे निकल रहे। तो एक वाइट निकल रहा है और एक वो ब्लैक वाली मुर्गी का निकल रहा है। आज जो है नीली को बंद करने का मकसद यही रखे कि शायद आज जो है अंडे निकले। तो अंडे नहीं निकले आज, तो कोई चांस नहीं है। अगर अंडा निकल गया तो मतलब नीली ने अंडा दिया, तो दिन तक वेट करेंगे हम। नीली ने अगर अंडा दे दिया तो चांस है कि भाई नीली कुड़ुक नहीं हुई अभी प्रॉपर। तो भाई थोड़ा सा वेट करेंगे कि नीली जो है अंडा दी है या नहीं दी है। और इसके अलावा जो है हमारी ये वाली मुर्गी जो है कुड़ुक नहीं होती, और नीली की जो ये वाली मुर्गी जो है अंडे नहीं दे रही अभी। माशाल्लाह से थोड़ा सेहत वगैरह पकड़ लिए, अंडे देने काबिल बन जाएगी इंशाल्लाह। जो है बहुत जल्दी ये भी अंडे देगी, 1 महीना 1.5 महीना लगेगा। तो भाई साहब अभी के लिए इजाज़त दीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़।